देखते पोते को मानव तस्कर ले गया और वह नजरों से ओझल हो गया। दादी ने तुरंत चाकू उठाया और मेट्रो की ओर दौड़ पड़ी। वहीं दयालु लड़की ने यह देखकर उसका पीछा किया, क्योंकि वह दादी चिंतित थी। लेकिन वह अभी कुछ ही दूर भागी थी कि उसके पीछे से तेज गर्जना की आवाज आई। पीछे मुड़कर देखा तो मेट्रो उसकी ओर तेजी से आ रही थी। लड़की ने यह देखकर खुद भागने का विकल्प नहीं चुना, बल्कि वह तुरंत दादी के पास दौड़ गई और उन्हें सुरक्षित दीवार के किनारे ले गई। इस समय मेट्रो धीरे धीरे पास आ रही थी। लड़की दीवार से सटकर खड़ी रही और बेहोश हो चुकी दादी को सहारा देती रही। जरा सी भी चूक होती तो उसकी जान भी चली जाती। लेकिन जैसे ही मेट्रो उसके सामने पहुंची, उसके सामने का दृश्य देखकर वह हैरान रह गई। डिब्बे में हर जगह घने झोंबी भरे हुए थे। वह लगातार दादी का हाथ हिलाती रही, उन्हें जगाने की कोशिश करती रही। अचानक दादी ने अपनी आंखें खोल दी। देखते ही देखते दादी भी झोंबी बन गई। अपनी जान बचाने के लिए लड़की को मजबूरन दादी का सिर जोर से मेट्रो से टकराना पड़ा। तेज रफ्तार मेट्रो के चलते दादी का सारा खून लड़की के चेहरे पर छिटक गया। जब तक मेट्रो पूरी तरह गुजर नहीं गई, दादी का सिर भी कुचल गया। बस एक स्तब्ध और सहमी हुई लड़की ही बची, जो रोती हुई वहां से चली गई।